Hello everyone, I am Rachit Sethi. I head the Rohini branch of IBS Institute. At IBS, the brand is based at Chandigarh. We started our operations from 2007, and today IBS has got a pan-India presence, 58 centers located across India. We represent the Rohini branch based in Delhi. IBS started its journey in 2007 when we targeted the SSC exams and the banking exams. Later on, the portfolio expanded. We entered into a teaching portfolio. We are now taking care of the UGC NET program, the entire teaching portfolio of Kendriya Vidyalaya Sangathan, Navodaya Vidyalaya, DSSSB, SSC, banking for the government jobs, your polytechnic, the entire 10 plus 2 entrance portfolio. We got media, journalism, mass communication, we got IPM, we got hotel management, we got BBA, BMS in every entrance. We are one of the most premier reputed institute for all the entrance examination preparation. We have the students from class 6th entrance of Rashtriya Military School to the students appearing for the UGC NET. Being a pan-India presence gives an edge to all our students. We give the best in-class service study material to the students. The classroom coaching programs are here. We hold special current affair classes here. No institute provides you the current affair classes. Everybody will give you the notes or a magazine kind of a thing, which is easily available in the market. But just to study that will not help you in cracking the exam. Every exam has got a weightage of current affairs. We have a dedicated faculty taking care of the current affairs portfolio. That current affairs gives you an edge over every other student preparing for your exams. We also have programs till selection, like in SSC and a banking scenario. We have students who join us and they work till selection. They study with us till selection. Every year, IBS Institute is giving selections year on year, month on month, exam on exam. We got to know about Instipedia. Instipedia, I like this platform. It's a very beautiful platform. Why? It is, you know, maintaining the privacy of every student. You don't have to rush to, you know, portfolio wherein you just put a query and 10 different institutes keep chasing you. No, you review the institute, you go to the institute, on the web portal you see them. If you think it's the right place for you to go, go and book a demo class for you. That is something personalized between you and the institute. No institute is going to deliver, no institute is going to bother you for the things which are not, you know, meant for you. So I think this is one of the beautiful platform. I wish Instipedia all the success, and all my students who are studying with IBS, all students who are aspiring to prepare for the entrance exam are most welcome to visit us, meet us at the Rohini branch. Thank you. 10 km per hour. लिखो हिंदी में लिखो. एक ट्रेन किसी आदमी को 20 सेकंड में पार करती है. एक ट्रेन किसी आदमी को 20 सेकंड में पार करती है. और 135 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 29 सेकंड में पार करती है. और 135 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 29 सेकंड में पार करती है. तो ट्रेन की लंबाई और ट्रेन की गति किलोमीटर प्रति घंटे में निकाली है. तो ट्रेन की लंबाई और ट्रेन की गति किलोमीटर प्रति घंटे में निकाली है. देखो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है. क्वेश्चन में 20 सेकंड में किसको पार कर रही है? किसी आदमी को पार कर रही है. तो कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी? कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी? ट्रेन की जितनी लंबाई होगी, तो ट्रेन की लंबाई मान के चल रहे कितनी होगी? L. उसके बाद क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है? 29 सेकंड में कितनी दूरी तय करनी है? 135 मीटर लॉन्ग प्लेटफॉर्म को पार करना है. तो कितना? L प्लस 135 मीटर, यही होगा. 29 सेकंड में कितनी दूरी? L प्लस 135. 20 सेकंड में कितनी दूरी? L. 9 सेकंड में कितनी दूरी तय करी होगी? यदि 9 सेकंड में बात करें तो कितनी दूरी तय करी होगी? 135 मीटर ये तय करा होगा. एक सेकंड में कितना? एक सेकंड में कितना ये करा होगा? एक सेकंड में तो 15 मीटर पर सेकंड आ गया. ये ट्रेन की जो गति है वो कितनी मिल गई?
15 मीटर प्रति सेकंड, 29 सेकंड में कितनी दूरी, एल प्लस 135, 20 सेकंड में कितनी दूरी, एल, तो 9 सेकंड में कितना, 135, 9 सेकंड में 135, तो 1 सेकंड में कितना, 15 मीटर पर सेकंड, ये मीटर पर सेकंड में आया, किलोमीटर पर आर में कन्वर्ट करोगे कितने से मल्टीप्लाई, 18 बाय 5, कितना हो जाएगा, 54 किलोमीटर पर आर। क्वेश्चन में और क्या पूछा गया था, लेंथ ऑफ ट्रेन, लेंथ ऑफ ट्रेन कितने में, 20 सेकंड में उसने जितनी दूरी तय करी होगी वो क्या होगी, ट्रेन की लेंथ होगी, 20 सेकंड में जितनी की दूरी तय करी होगी वो क्या होगी, ट्रेन की लेंथ होगी, 1 सेकंड में कितनी दूरी, 15 मीटर, तो 20 सेकंड में कितना, 300 मीटर, तो ट्रेन की लंबाई कितनी होगी, 300 मीटर, समझ आए, 29 सेकंड्स में L प्लस 135, 20 सेकंड्स में ट्रेन की जितनी लेंथ है L, तो 9 सेकंड में कितना, 135 मीटर, 1 सेकंड में 15 मीटर पर सेकंड, तो ट्रेन की जो स्पीड है वो कितनी मिल गई, 15 मीटर पर सेकंड। पूछा किस में गया था स्पीड को, किलोमीटर पर आवर में, कितने से मल्टीप्लाई, 18 बाय 5 से, तो कितना आ गया, 54 किलोमीटर पर आवर। इसके बाद क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, लेंथ ऑफ ट्रेन, ट्रेन ने कितनी लंबाई, 20 सेकंड में जितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी उतनी क्या होगी, ट्रेन की लेंथ होगी, 20 सेकंड में, 1 सेकंड में ट्रेन कितना ट्रेवल कर रही है, 15 मीटर, तो 20 सेकंड में कितना ट्रेवल करेगी, 300 मीटर, ये हो जाएगा। लाइक मैं पहले वहां गई थी, तो मतलब वो मतलब जो रिसेप्शनिस्ट थे या फिर और भी टीचर्स थे, मैंने उनसे बात की, तो मतलब दे आर लाइक टॉकिंग अबाउट फी स्ट्रक्चर, मतलब उन्होंने मुझसे कहा कि पहले आप अपनी फीस सबमिट कराओ, देन हम आपको डेमो क्लास देंगे। बट व्हेन आई केम इनटू आईबीएस, देन लाइक मैंने एक चीज़ देखी कि यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर को नहीं मैटर करते, पढ़ाई को मैटर करते हैं। मैंने उधर भी डेमो क्लास ली थी और मुझे उधर से अच्छा इधर लगा, और जबकि मुझे सर ने अब तक एक भी बार फीस के ऊपर कोई फोर्स नहीं किया, और मुझे उन्होंने ये कहा था कि पहले अपनी फीस स्ट्रक्चर पूरा सबमिट करो, पूरा अमाउंट एक ही बार में सबमिट करो, देन फिर हम कोई क्लास देंगे। और ऐसा नहीं है कि टीचर्स भी यहाँ पे बहुत अच्छे हैं, मैंने सारी क्लासेस ऑलमोस्ट ले ली, मैथ्स की ली है, रीजनिंग की ली है, टीचर्स सारे बेस्ट हैं। तो मैं काफ़ी मतलब स्टूडेंट्स को यही कहूँगी कि एक बार यहाँ पे भी ट्राई लें, काफ़ी अच्छा है आईबीएस इंस्टीट्यूट। थैंक यू।